हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दावते फ्लेवर्स। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ काढ़ा की रेसिपी, जो कि एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है जिंजर, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग, ब्लैक पेपर, तुलसी लीव्स एंड लेमन। इनके अलावा मैं इसमें टर्मरिक पाउडर और ब्लैक सॉल्ट भी ऐड करूँगी। सो पहले हम पैन में पानी डालेंगे। उसके बाद हम इसमें तुलसी लीव्स ऐड करेंगे। तुलसी लीव्स की अपनी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती है, जो कि हमारे हार्ट की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो अब मैं दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग और ब्लैक पेपर को थोड़ा क्रश कर लूँगी। सो अब मैंने इसे क्रश कर लिया है और अब इसे भी मैं पानी में डाल दूँगी। इसके बाद मैं इसमें जिंजर ऐड करूँगी। जिंजर के बाद अब इसमें मैं डालूँगी लेमन जूस। सो यहाँ पे मैंने लेमन जूस डाला और अब मैं टर्मरिक पाउडर डालूँगी। सो अब आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा ऑलमोस्ट रेडी है। इसमें उबाल आ चुका है और अब एंड में मैं इसमें ब्लैक सॉल्ट डालूँगी। सो हमारा काढ़ा अब भी रेडी है। सो इस काढ़ा में जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं वो हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। सो हमारा काढ़ा अब रेडी हो चुका है और इसमें मैंने ऊपर से तुलसी लीव्स डाले हैं। ये काढ़ा आप कोल्ड, कफ या फीवर में भी बनाकर पी सकते हैं। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपको मेरी ये काढ़ा की रेसिपी अच्छी लगी, देन प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड प्रोवाइड योर कमेंट्स।